हाल फिलहाल में आवारा कुत्तों के अटैक की घटनाएं सोशल मीडिया की सुर्खियां बनी हैं। ये आवारा कुत्ते कब कहां किस पर हमला कर दें ये किसी को नहीं पता। अब इस सिक्योरिटी गार्ड को ही देख लीजिए, अपनी जान बचाने के लिए कैसे जिद्दोजहद कर रहा है। अगर टेबल और कुर्सी ना होते तो इसके अंजाम का हम लोग अंदाजा भी नहीं लगा सकते। बड़ी मुश्किल से सिक्योरिटी गार्ड ने अपनी जान बचाई। दरअसल गार्ड एक घर के बाहर सिक्योरिटी दे रहा था, तभी एक आवारा कुत्ते ने उस पर हमला कर दिया। घर का ऑनर भी गेट खोल कर सारी घटना देख रहा था, पर बाहर आकर सहायता करने की हिम्मत नहीं जुटा पाया। अंत में जब कुत्ता हमला करने में असफल रहा तो वहां से खुद ब खुद चला गया।